الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا تقبل منا ما كان صالحا وأصلح لنا ما كان فاسدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم لوگ شہدائے احد کا تذکرہ کر رہے تھے، اس میں سے جو مشہور شہدہ ہیں ان میں سے چھ کا تذکرہ ہم نے تفصیل کے ساتھ کر لیا تھا. آج ہمارا ارادہ یہ ہے کہ بقیہ چار کا ذکر جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے. تو یہ کچھ کل یوں سمجھ لیجیے کہ 11 بلکہ 12 شہدہ ہیں جن کا ہم نے تفصیل کے ساتھ ذکر کرنا ہے. 6 کا ہم نے کر لیا ہے، باقی 4 آپ کے سامنے اسکرین پہ اپیئر ہو رہے ہیں، لیکن وہ بیسیکلی 4 نہیں 6 ہیں، کیونکہ اس میں آپ جو 8th نمبر پہ صحابی کا نام دیکھ رہے ہیں، وحب المزنانی، یہ اپنے بھتیجے کے ساتھ شہید ہوئے تھے، تو یعنی ان کے ذکر میں ان کے بھتیجے کا ذکر بھی آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور 10th نمبر پہ آپ دیکھتے ہیں کہ 2 صحابی کا نام منشن ہے. تو اصل میں یہ ثابت بن قیس نہیں ہیں، بلکہ صحیح نام یہ ہوگا ثابت بن وقش. یہ جو نام ہے ثابت بن وقش، ثابت بن قیس جو ہیں وہ نہیں ہیں، بلکہ وہ تو زندہ رہے ہیں اس جنگ کے بعد. ثابت بن وقش، کیونکہ ثابت بن قیس زندہ رہے ہیں اس جنگ کے بعد، احد میں شہید نہیں ہوئے. تو ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے جی. تو یہ کل 6 کا ذکر انشاءاللہ آج ہم کریں گے. سب سے پہلے جن کا ذکر آ رہا ہے وہ ہیں خیثمہ ابو سعد، خیثمہ ابو سعد رضی اللہ عنہ. یہ صحابی تھے، یہ ان کے بیٹے جو تھے نا پہلے ہی جنگ بدر میں شہید ہو چکے تھے، اور ان کو اتنی زیادہ تمنا تھی جنگ بدر میں شمولیت کی، لیکن گھر میں کوئی ٹیک کیئر کرنے والا نہیں تھا، تو ان کے اور ان کے بیٹے کے درمیان جو ہے وہ ڈرائنگ لاٹ سمجھتے ہیں نا، قرآن اندازی، یعنی وہ مختلف نام لکھ کے ایک پرچی میں رکھ دیا جائے اور پھر رینڈملی ایک کو سلیکٹ کیا جائے اور وہ بندہ جو ہے وہ اس کام کے لیے اپوائنٹ ہو. تو ان کے بیٹے بھی اس بات کے لیے تیار نہیں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جنگ ہو جنگ بدر، اس میں وہ شامل نہ ہوں، اور یہ بھی اس بات کے لیے تیار نہیں تھے. یہاں تک کہ انہوں نے انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے وہ ڈرائنگ الاٹ کے تھرو ڈیسائیڈ کریں گے. تو اس میں ان کے بیٹے کا نام آیا اور وہ جو ہیں شامل ہو گئے. ان کے بیٹے کا نام تھا سعد، سعد، اس لیے ان کی کنیت جو تھی ابو سعد بھی تھی. ٹھیک ہے، پورا نام تھا خیثمہ ابو سعد رضی اللہ عنہ. تو بدر میں ان کے بیٹے شامل ہوئے تھے، وہ بدر میں شہید ہو گئے تھے. تو جب یہ احد کا موقع آیا تو ان کو آلریڈی بہت اشتیاق تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم جنگ میں شامل ہوں. تو احد کا موقع آیا تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور ان کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں بدر کی جنگ میں شامل نہیں ہو سکا، یہاں تک کہ اللہ کی قسم میں نے اور اپنے بیٹے کے درمیان جو ہے قرآن اندازی کی، یعنی ہم نے یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ ہم میں سے کون شامل ہو. حالانکہ میں اللہ کی قسم بہت زیادہ شدت سے یہ خواہش رکھتا تھا کہ آپ کی پہلی جنگ میں شامل ہو جاؤں. اب جب میرے بیٹے کو شہادت جنگ بدر میں مل گئی ہے اور میں اپنے گھر میں تنہا ہوں اور میں اس موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتا، لہٰذا میں احد میں آپ کے ساتھ شامل ہوں گا. لیکن انہوں نے ایک بات مینشن کی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ احد سے جسٹ پہلے کی بات ہے، یعنی ایک دن پہلے احد کے لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی فوج نکلنے والی ہے، اس سے ایک دن پہلے یہ آتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں نے رات میں، یہ جو ہے وہ علامہ ابن القیم کی کتاب زاد المعاد میں سے لیا گیا ہے یہ حوالہ. تو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لاسٹ نائٹ میں نے پچھلی رات میں یہ خواب دیکھا کہ خواب میں میں نے اپنے بیٹے کو دیکھا اور اس کو بہت بہترین حالت میں دیکھا، یعنی اتنی خوبصورت حالت میں اور اتنی پرسرور کیفیت میں اسے دیکھا کہ میں اس کو بیان نہیں کر سکتا، یہاں تک کہ میں نے دیکھا کہ وہ جنت کی نہروں اور جنت کے باغات کے درمیان جو ہے وہ بہت آسانی کے ساتھ گھوم رہا ہے. اور اس نے مجھ سے کہا، یعنی میرے بیٹے نے، سعد نے مجھ سے کہا کہ اے ابا جان، جوائن اس ان دا پیراڈائز. ٹھیک ہے، اے ابا جان، ہم سے جو ہے وہ ملاقات کیجیے جنت میں، یعنی جنت میں ہم سے آ کے ملیے، کیونکہ اللہ کی قسم جو بھی میرے رب نے اور اللہ تعالیٰ نے ہم سے وعدہ کیا تھا، میں نے ان تمام وعدوں کو سچ پایا ہے موت کے بعد، لہذا اے میرے ابا، آپ مجھ سے آ کے ملاقات کیجیے.
और जाहिर है कि ये एक किस्म की बशारत थी कि अनकरीब जो है वो खैसमा अबू सआद रज़ी अल्लाहु अन्हु को शहादत मिलने वाली है और वो भी जन्नत में जाने वाले हैं। चुनांचे उन्होंने रसूल अल्लाह से कहा कि अल्लाह के नबी, मैंने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा है और मेरे अंदर बहुत शिद्दत का इश्तियाक है कि मैं अपने बेटे के साथ जो है जन्नत में शामिल हो जाऊँ, और मेरी उम्र बढ़ चुकी है, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी हैं, तो अब मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला से मुलाकात करूँ और अल्लाह की जन्नत की सैर करूँ, लिहाजा आप मेरे लिए ख़ास तौर पर दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला मुझे जो है शहादत अता फरमाए। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके शौक़ और इश्तियाक़ को देखते हुए दुआ कर दी कि अल्लाह ताला तुम्हें शहादत अता फरमाए, और फिर जब रसूलुल्लाह सल्लम ने दुआ कर दी तो जाहिर सी बात है कि खैसुमा अबू सआद जो हैं इस जंग में शहीद हो गए। तो ये भी उन लोगों में से थे जो शहदाए उहद में, जिनका तذکرہ हमें सीरत की किताबों में तफसील के साथ मिलता है ना, ये हवाला ज़ादुल माद से उठाया गया। आगे चलते हैं, अगले सहाबी जिनका हम जिक्र करने जाने वाले हैं ये थोड़ा थोड़ी तफसीली है, हमजा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब और मुसाब इब्ने उमैर जितनी तफसीली नहीं लेकिन कुछ कदर तफसील है इसमें। तो उनका नाम था वहब अल मुजनानी। मुजनानी असल में मुजाइना एक पहाड़ था, मुजाइना, तो उस मुजाइना पहाड़ की निस्बत से इन्हें मुजनानी भी कहा जाता था और मुजनी भी कहा जाता था। मुजनी और मुजनी ज़्यादा फेमस है, मैंने यहाँ मुजनानी लिख रखा है लेकिन ज़्यादा फेमस इनका नाम जो है वो मुजनी है, वहब अल मुजनी। तो ये मुजाइना जो पहाड़ था उसके इलाके में इनका कबीला आबाद था, तो उस कबीले की निस्बत से इनका नाम वहब अल मुजनी पड़ गया। तो इनका पूरा नाम था वहब इब्न काबूस अल मुजानी है ना, और इनके भतीजे का नाम था अल हारिस इब्न उकबा इब्न काबूस। ये दोनों यानी जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए मदीना तशरीफ़ लाए और अपने यानी कैटल्स वगैरह को ले के मदीना आए थे, यानी उनका इरादा ये था कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदीने में मुलाकात कर लेंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदीने में, ये ईमान ला चुके थे लेकिन अभी तालीम और तरबियत इनकी उस तरह दीन पर नहीं हुई थी, यानी उस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत वक्त नहीं गुजारा था इन्होंने। तो इन्होंने इरादा किया कि अब हमें जो है वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारना चाहिए और दीन सीखना चाहिए, लिहाजा ये और इनके भतीजे जो हैं ये दोनों अपने कैटल्स वगैरह को, जो भी इनके पास प्रॉपर्टी थी उसको ले के मदीना पहुँचते हैं। इस हाल में मदीना पहुँचते हैं कि मदीना पूरा का पूरा खाली महसूस होता है, तो तफ्तीश करते हैं, पूछते हैं कि ये क्या बात है कि मदीने में कोई दिख ही नहीं रहा है, मदीने की पूरी गलियाँ जो हैं सुनसान हैं, नमाज़ पढ़ने वाले भी बहुत कम लोग हैं। तो लोगों ने बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब जो हैं वो उहद के मैदान की तरफ गए हुए हैं और वहाँ उनकी मुशरिकीन से जंग होने वाली है। तो ये सुनते ही जो है इन्होंने अपना पूरे कैटल्स को और अपने जो भी इनके साथ भेड़ बकरियां थी उनको मदीने में ही छोड़ दिया और उहद की तरफ रवाना हो गए। नोट करने की बात यह है कि इनके पास परफेक्ट एक्सक्यूज़ था जंग में न जाने के लिए, यानी जंग में वो लोग भी गए थे 300 की तादाद में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग में गए थे और उहद के मैदान में पहुँच के आपको धोखा दिया, यानी मुनाफिकीन। और ये दूसरी एग्जाम्पल मोमिन की मिलती है कि उसके पास पूरा एक्सक्यूज़ था, परफेक्टली वैलिड एक्सक्यूज़ था उहद में न जाने का, क्योंकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ौज में शामिल नहीं थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कोई वादा नहीं लिया था, इनके ऊपर जिहाद उस तरह फ़र्ज़ नहीं था क्योंकि उनको मालूम ही नहीं था कि जंग होने वाली है, न ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस वक्त मौजूद थे कि इनके ऊपर फ़र्ज़ होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकल पड़े। ये सारी बातों के बावजूद हम देखते हैं कि इनका अप्रोच और जो मुनाफिकीन उहद से वापस आए थे उनका अप्रोच में कितना फ़र्क है, कि जो सच्चा मोमिन होता है जिसके दिल में ईमान वाक़ियातन अंदर तक पहुँच गया होता है, उसको ये बात समझ में आती है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हकीकी मानों में कुर्बानी देना और हकीकी एतबार से अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मशक्क़तों को बर्दाश्त करना बहुत बड़े नफ़ा और फ़ायदे का सौदा है, और उसके अंदर ये जज्बा इतना मजबूत होता है कि उसको एक्शन पे उभारता है, ये जज्बा इतना मजबूत होता है कि उसके लिए एक्सक्यूज़ को ख़त्म कर देता है, इवन इफ़ के वैलिड एक्सक्यूज़, बल्कि वो वैलिड एक्सक्यूज़ को भी मुस्तरद करके जो है वो दीन के काम में आगे बढ़ने की कोशिश करता है। इसके बरक्स जो मुनाफिकीन मुनाफिकीन होते हैं या जिनके अंदर कुछ कदर निफाक होता है वो कहीं ना कहीं जो है वो हीले और बहाने तलाश करते हैं, बसा औकात वो बहाने वैलिड हो सकते हैं लेकिन अगर वो वैलिड बहाने हों और बहाने तलाश करने की जस्तजू इंसान के अंदर हो, दिल के अंदर, तो ये भी कुछ कदर निफाक पे दलालत करती है। ठीक है, आसानी का चाहना निफाक नहीं है, फ़र्क समझ लीजिए, आसानी का चाहना निफाक नहीं है, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की अताआत से बचने की कोशिश करना निफाक है। दोनों बातों में फ़र्क है, एक ये है आप चाहते हैं कि आप अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताआत करें और किसी भी तरीके से अताआत से पीछे ना हटें, लेकिन एक फितरी इंसानी कमज़ोरी के तहत आप चाहते हैं कि थोड़ी आसानी के साथ ही मामला सारा हो जाए। तो ये
शुजात में कमी और जवां मर्दी में कमी पे तो दलालत ज़रूर करता है, लेकिन ये ईमान के मुनाफी नहीं है, है ना। दिस डज नॉट निगेट द प्रेजेंस ऑफ ईमान। वॉट निगेट्स द प्रेजेंस ऑफ ईमान इज यू स्टार्ट मेकिंग एक्सक्यूजेस टू नॉट फॉलो एंड नॉट अप्लाई द हुक्म ऑफ अल्लाह एंड हिज मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दोनों बातों में फ़र्क है। तो ये ज़रा साइड में बात थी। तो वहब अल मुज़नी जो हैं और उनके भतीजे फ़ौरन जो है उहद की तरफ रवाना होते हैं, और जिस मौके पर जब वो पहुँचते हैं तो ये वो मौका है जब जंग के इब्तदाई मराहिल शुरू हो चुके हैं और मुसलमानों को अपर हैंड जो है सहाबा कराम को अपर हैंड मिल चुका था। चुनांचे वहब यानी ये वहब अल मुज़नी और इनके भतीजे भी जो हैं ये देखते हैं कि मुसलमानों को इब्तदाई फतह हो चुकी है और मुसलमान गनीमत कलेक्ट कर रहे हैं, तो ये भी उसी काम में मशगूल हो जाते हैं, गनीमत कलेक्ट करने लगते हैं। जैसे ही गनीमत कलेक्ट कर रहे होते हैं तो अचानक से ये वो इंसिडेंट है जब वो जबले आयनैन पे खड़े जो या जबले रुमात पे खड़े जो तीरंदाज थे वो भी नीचे आ चुके हैं, और खालिद बिन वलीद ने इस कमज़ोरी को भांप लिया था और वो पूरा सर्कल ले के फिर उन्होंने हमला किया है। तो ये वो मौका है। इस मौके पे जब खालिद बिन वलीद का पूरा बटालियन और इकरमा का बटालियन जो है मुसलमानों को पीछे से हमलावर होता है, तो अचानक सिचुएशन ये होती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब ये लोग पहुंच जाते हैं और सहाबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द-गिर्द बहुत कम थे। उस मौके पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आगे बढ़ बढ़ के लड़ रहे थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को आवाज़ भी दे रहे थे कि अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वापस आओ। तो जो भी उन जिनके लिए भी मुमकिन था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस पहुँच रहे थे। इस मौके पे वहब इब्न काबूस अलमुज़नी, ये वहब अलमुज़नी जो थे उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ आई, आप जो है वो वहब इब्न अलमुज़नी रसूल अल्लाह की तरफ बढ़ते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बटालियन आता हुआ देखा तो फरमाया कौन है जो इसकी खबर ले, कौन है जो इस आने वाले टुकड़ी की खबर ले। तो वहब अलमुज़नी ने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं खबर लेता हूँ। चुनांचे इन्होंने इतनी तेज़ी से तीर चलाया कि खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अनहु जो उस वक्त मुशरिक थे, खालिद इब्न वलीद जैसा यानी जवान मर्द और शुजा और बहादुर और एक्सट्रीमली स्किल्ड वॉरियर जो है उसकी बटालियन, और न सिर्फ ये कि खालिद अकेले थे बल्कि उनके साथ जो है 10-12 की टुकड़ी थी और छोटी छोटी और टुकड़ियाँ पीछे से आ रही थी, इनके पूरे बटालियन को पीछे पुश कर दिया तनहा। तो इनसे वहाब अलमुज़नी की स्किल और फाइटिंग सलाहियत का पता चलता है कि वो कोई आम टुकड़ी नहीं थी बल्कि खालिद उसको लीड कर रहे थे, खालिद इब्न वलीद, और उनकी टुकड़ी को पीछे पुश कर दिया। दूसरी बार जो है वो जब दोबारा से वहब इब्न अलमुज़नी जंग में मशगूल हो गए तो दोबारा से एक टुकड़ी आई जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ाइट कर रहे थे, और आपने फिर से ऐलान किया कि कौन है जो इस टुकड़ी की खबर ले। तो वहब इब्न अलमुज़नी इस बार फिर से सबसे आगे बढ़े और उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं लेता हूँ। ये गालिबा इकरमा की टुकड़ी थी, तो इन्होंने इस बार तीर चलाने की बजाय तलवार हाथ में ली और तलवार से तेज़ी से लड़ते हुए जो है इकरमा की फ़ौज के ऊपर टूट पड़े, उनकी टुकड़ी के ऊपर टूट पड़े और तन्हा उस टुकड़ी को पीछे पुश कर दिया। ये बहुत ज़्यादा शुजाअत का नमूना है, और सहाबा बाद में भी वहब अलमुज़नी की, चूँकि ये बहुत मशहूर सहाबी नहीं है तो हज़रत हमजा और मुसाब इबन उमैर की तरह शोहरत इनको नहीं हुई, लेकिन सहाबा कम से कम यानी चूँकि बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए इनका इस्लाम में वक्त गुजरा ना, कि ये उहद में आते हैं और फिर जंग में शामिल हो जाते हैं और फिर जंग में शहीद भी हो जाते हैं, तो इस तरीके से उनको शोहरत नहीं, लेकिन जो सहाबा इनको जानते थे करीब से वो इनके चर्चे बाद में भी किया करते थे। यानी इनकी शुजाअत जो है बसा औकात बाज़ बड़े बड़े सहाबा से ज़्यादा है, लेकिन चूँकि शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम इन्होंने इस्लाम में गुजारा है तो उस तरह से शोहरत नहीं हुई। तो बहरहाल इस मौके पे भी इन्होंने अपनी तलवार के ज़ोर से उनको पीछे पुश कर दिया। इसके बाद तीसरी टुकड़ी आई तो रसूलुल्लाह सब ने फरमाया, तो ये नहीं कहा कि कौन है इस टुकड़ी की खबर ले, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुम या वहब, ए वहब खड़े हो जाओ, वबशिर बिल जन्ना, और बशारत कबूल करो जन्नत की, है ना। तो अब ये वो मौका है जिस मौके पे सहाबा समझ गए और ख़ुद वहब भी समझ गए कि अब इनकी शहादत का मौका आ गया, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी तीसरी दफ़ा। तो इस वक्त जो है वो वहब अलमुज़नी इन्होंने अपनी तलवार उठाई और जंग लड़ते हुए जो है वो बड़ी खुशी और सुरूर की आलम में जो है वो उस टुकड़ी पर टूट पड़े और बिलाखिर जो है कत्ल हुए, और 20 से ज़्यादा मुख्तलिफ फैटल इंजरीज इनको हुई और वहीं पर शहीद हो गए। जी इनकी बॉडी के साथ भी म्यूटिलेशन हुआ था जैसा कि हज़रत हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब की जिस्म के साथ हुआ था, यानी इनके भी कान नाक वगैरह काट लिए गए थे। जैसे ही वहब अल मुज़नी का कत्ल हो गया तो इनके जो भतीजे जो इनके साथ आए थे जिनका नाम अल हारिस इब्न उकबा था,
इन्होंने भी जो है वो बहुत जवानमर्दी के साथ जंग में कूद पड़े और साहबा यानी कुफार के लश्कर के बीच में कूद पड़े और लड़ते हुए शहीद हो गए। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया करते थे, ये किताबुल मगाज़ी जो अलवाक़दी की है, वाक़दी की किताबुल मगाज़ी इब्तदाई दौर में बड़ी मशहूर है और जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ़ जंगों का तफसीली तस्करा मिलता है, उसमें ये कौल नकल किया है हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का कि वह फरमाया करते थे कि सबसे महबूब तरीन मौत मुझे वो है जो वहब अलमुज़नी को हासिल हुई, यानी कितनी शुजात और बहादुरी के साथ लड़ते हैं और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मौत से पहले जन्नत की बशारत दी, ठीक है। और सबसे ज़्यादा मुसलमानों को नफ़ा जो है जिन लोगों से पहुंचा है उहद में और जिनकी जवानमर्दी और बहादुरी का फ़ायदा ज़ाहरी एतबार से जो है मुसलमानों को हुआ है और जिनकी वजह से फिर दोबारा से मुसलमानों के पक्ष में बात आई है और सहाबा को दोबारा से जंग के अंदर जो है क़ुव्वत हासिल हुई है, उनमें से बहुत सिग्निफिकेंट नेम जो है वहब अल मुज़नी रज़ी अल्लाह अनहु का है। इसी वजह से उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अनहु फरमाया करते थे कि महबूब तरीन मौत मुझे वो है जो वहब इब्ने अल मुज़नी को हासिल हुई। इनका मुकाम और मरतबा के ताल्लुक से एक छोटा सा वाक्य और नकल कर दूँ। ये वाक़ जो है ये भी वाक़दी किताब अल मगाज़ी मौजूद है, वो बहुत बाद का है, यानी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में जंग कादसिया हो रही थी जो पर्शियन एम्पायर से जो बहुत सिग्निफिकेंट जंग है, उस मौके पे इन्हीं के कबीले से अलमुज़नी कबीले से जो है एक शख्स आया, उसका नाम था बिलाल इब्न हारिस अलमुज़नी। ये नाम याद ना भी हो तो कोई बात नहीं है, वाक़ समझ लीजिए, बिलाल इब्न हारिस अलमुज़नी, ठीक है। ये हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ़ से लड़ने के लिए और मुसलमानों की तरफ से लड़ने के लिए जंग कादसिया में शामिल होने के लिए जो उस वक्त सल्तनत फ़ारस से लड़ी जा रही थी, ये उमर बिन ख़त्ताब की दौरे खिलाफत में वो वहाँ से शामिल हुआ, तो उसके साथ एक बच्चा आया, यानी एक जवान लड़का जो यानी इब्तदाई जवानी को था, 13-14 साल की उम्र का वो लड़का था, इस शख्स के साथ बिलाल इब्न हारिस के साथ, बिलाल इब्न हारिस अलमुज़नी के साथ आया। तो उस बच्चे को जब देखा हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह उन्होंने, साद बिन अबी वक्कास कौन है, ये अशरे मुबशरा में से हैं और इब्तदाई दौर में बिल्कुल यानी चौथे या पाँचवें मुसलमान हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है। साद बिन अबी वक्कास वो पहले शख्स हैं जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तीर चलाई है। तो ये सब फ़ज़ाइल हैं उनके, अब बहुत बुलंद मुकाम है उनका। उनके ताल्लुक़ से कुरान की आयत भी नाजिल हुई जो सूरह लुकमान की आयत है ना कि अगर तुम्हारे वालदैन तुम्हें शिर्क पर मजबूर करें, मफहूम आयत ये है कि अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक करो और अगर वो तुम्हें ऐसी चीज़ के का अल्लाह के साथ शिर्क करने का हुक्म दें जिसे तुम नहीं जानते यानी जो अल्लाह का शरीक नहीं है, तो उनकी अतात न करो, है ना, और उनके साथ मारूफ तरीके से दुनिया में रहो। तो ये मफहूम आयत है जो सूरह लुकमान में मजकूर है, वो इन्हीं के कॉन्टेक्स्ट में नाजिल हुआ था। वो वाक़ हमने बहुत इब्तिदा में मक्की दौर में साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान किया था। तो साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब उस बच्चे को देखा, उस लड़के को देखा, तो उनसे पूछा कि तुम वहब अलमुज़नी के कोई रिश्तेदार हो क्या, यानी वो चेहरे पे मुमासलत दिखी होगी, और ये बहुत बाद की बात है, ये तकरीबन 20-22 साल बाद की बात है। तो साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ने पूछ दिया, तो उस बच्चे ने कहा, उस लड़के ने कहा कि हाँ मैं उनके भाई का बेटा हूँ, यानी मैं उनका भतीजा हूँ। तो ये दूसरे भतीजे थे, तो बहुत ज़्यादा साद इब्न अबी वक़ास ने उस बच्चे का इकराम किया और कहा कि अल्लाह की कसम रूए ज़मीन पे कोई मौत मुझे उससे ज़्यादा महबूब नहीं है जिस मौत को तुम्हारे चचा जो मौत तुम्हारे चचा को हासिल हुई। फिर उन्होंने वो वाक़यात, वो हज़रत वहब अलमुज़नी के शुजात और बहादुरी के वाक़यात जो उहद में हैं वो बयान किया दूसरे अल्फाजों में जो हमने अभी आपके सामने बयान किया। और फरमाते हैं साद इब्न अबी वक़ास फरमाते हैं, अल्लाह की कसम मैं शिद्दत के साथ इस बात की ख्वाहिश रखता था कि मैं वहब अलमुज़नी के साथ ही जंग उहद में शहीद हो जाऊँ और उसी तरीके पर हो जाऊँ जिस तरीके पर वहब अलमुज़नी शहीद हुए, लेकिन अल्लाह ताला की क़ज़ा में मेरी उम्र कुछ और लिखी हुई थी, यानी मेरा वक्त उस वक्त नहीं आया था तो मैं शहीद नहीं हुआ। चुनांचे आगे फरमाते हैं साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं वहब अलमुज़नी के बारे में कि मैं शहादत देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहब अलमुज़नी के लाश और जिस्म के ऊपर जो उनकी कब्र खोदी जा रही थी खड़ा हुआ देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला तुमसे राज़ी हो, यानी वहब अलमुज़नी के बारे में कह रहे थे अल्लाह ताला तुमसे राज़ी हो कि बेशक मैं तुमसे राज़ी हूँ, यानी अब रसूल की रज़ा जो है उसी में चूँकि अल्लाह की रज़ा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दे रहे हैं कि बेशक मैं तुमसे राज़ी हूँ, अल्लाह ताला भी तुमसे राज़ी हो। ये मुकाम यानी ये बिल्कुल खुला इंडिकेटर है कि वहब अलमुज़नी जो हैं वो जन्नती हैं और उनकी शहादत मकबूल है और बहुत बुलंद दर्जा है, यहाँ तक कि साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु जैसा जलील क़द्र साहबी और उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु जैसा जलील क़द्र साहबी दो अशरा मुबशरा है, दोनों को जन्नत की बशारत दी जा चुकी है, वो दोनों तमन्ना करते हैं काश हमें वहब अलमुज़नी जैसी मौत नसीब होती, ठीक है।
तो ये चीज़ है। चुनांचे साद इब्न वक़ास के दूसरे अल्फाज जो वाकदी ने नकल किए हैं वो कुछ यूँ हैं कि मैं किसी भी तरीके से मौत को पसंद नहीं करता, जितना उस मौत को पसंद करता हूँ और उस तरीके पे अल्लाह से मिलने को पसंद करता हूँ जिस तरीके पे वहब अल मुज़नी की मौत हुई और जिस तरीके पे वहब अल मुज़नी ने अल्लाह ताला से मुलाकात की। तो ये उनका मुकाम है, ये उनकी आज़मत है, तो जो हमने दो बड़े जलील कदर सहाबी के कॉन्टेक्स्ट में आपके सामने बयान किया। ये था वहब अल मुज़नी की शहादत का और उनके भतीजे की शहादत का वाक़या। आगे चलते हैं, 1 मिनट। तो अगली सहाबी जिनका हम जिक्र करने वाले हैं जिनकी शहादत का, वो हैं अम्र बिन अलजमूह। अम्र बिन अलजमूह रज़ी अल्लाहु अन्हु। ये इनके पैर में थोड़ी प्रॉब्लम थी, यानी ही वॉज़ पार्शली हैंडीकैप्ड, जिसको कह लीजिए कि वो पैर में एक ख़ास कस्म का लंगड़ापन था इनको, तो इनका एक पैर ख़राब हो चुका था, तो इनको चलने में बड़ी दिक्कत होती थी। इनके चार बहादुर बेटे थे जो बद्र में भी शामिल हुए थे, और ये वही अम्र इब्न अलजमू हैं जिनके दो बेटे मुआज़ और मुआव्वज़, मुआज़ और मुआव्वज़, ये मुआव्वज़ जिन दोनों बेटों ने अबू जहल को इब्तिदान कत्ल किया था। हालांकि अबू जहल की यानी कुल्ली मौत, यानी उसकी उसका आखिरी सांस जो उसकी गर्दन कलम की है, वो तो अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह उन्होंने की, ठीक है। यही वजह है कि वो बद्र में हमने तफसील से बयान किया था कि अब्दुल्ला इब्न मसऊद ने जब अपनी अपना कदम जो है अबू जहल के गर्दन पर रखा है, तो उस मौके पर भी वो खबीस ये कह रहा था, उस मौके पर भी उसकी उसके अंदर का गुरूर इतना बढ़ा हुआ था, यानी जब वो आखिरी सांसें ले रहा है, तो उसने कहा कि ए चरवाहे के बेटे, तूने बड़े ऊंचे मुकाम पे अपना कदम रख दिया है ना। और ये तक कहा अबू जहल ने कि ए अब्दुल्ला, जब मेरी गर्दन काटना तो थोड़ी नीचे से काटना, ताकि तलवार पे जब मेरी गर्दन चढ़ाई जाए तो ऊंची मालूम हो, बुलंद मालूम हो। तो इस कस्म का तकब्बुर था, और अरब जो है इस चीज़ों पर फ़ख्र किया करते थे। तो बहरहाल ये अमर इब्न अलजमूह बहुत ही बूढ़े हो चुके थे और पैर भी इनका डिफेक्टिव था, तो जाहिर है कि इनके ऊपर जिहाद फ़र्ज़ नहीं था, और इनके जवान बेटे मशहूर और बहादुर थे तो वो इनकी तरफ से काफ़ी थे। और इनके दो बेटों ने मिलके जो है वो कत्ल भी किया यानी अबू जहल को, तो इस वजह से भी यानी इनका मुकाम समझ में आता है। तो यानी इनके बेटे जो हैं इस बात को की इजाज़त नहीं दे रहे थे अपने बेटा बाप को आमिर इब्न अलजमूह को कि जो है वो जंगे उहद में शामिल हों। जाहिर उनके पास जिहाद भी फ़र्ज़ नहीं था और इतनी मुश्किल और मशक्क़त होती है उनके लिए। तो उनके बेटों ने कहा कि अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला ने तुमको माजूर करार दिया है, आपको माजूर करार दिया है, तो आपके लिए जाए मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप जंग में शामिल हों। लेकिन इनका जज्बा शहादत और इनका जज्बा कुर्बानी इतना यानी इतना जागा हुआ था कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत कर दी, कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लम, ये मेरे जवान बेटे मुझे अल्लाह की राह में शहीद होने से रोकते हैं, मुझे जन्नत की आला नेमतों के हुसूल से रोकते हैं, ये उसकी राह में रुकावट बनते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया सबको और कहा कि देखो, पहले आमिर इब्न अलजमूह से ही कहा कि देखो, तुम चूंकि माजूर हो तो अल्लाह ताला ने तुम पे जिहाद फ़र्ज़ नहीं किया है, ठीक है। उसके बरअक्स दूसरी तरफ उनके बेटों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तुम पे कोई गुनाह नहीं अगर तुम अपने बाप को इजाज़त दे दो कि वो जंग में शामिल हो जाए। मुमकिन है, आयन मुमकिन है कि अल्लाह ताला उन्हें शहादत से नवाज दे, चूँकि उनकी शहादत की ख्वाहिश भी बहुत ज़्यादा थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कही तो लोगों ने समझ लिया कि अब इनकी शहादत का वक्त आ गया है। चुनांचे ये फरमाया करते थे, अब अमर इब्न अलजमूह ने रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं अपनी इस लंगड़ी टांग के बदले अल्लाह ताला से जन्नत खरीदना चाहता हूँ, है ना। तो और पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अगर मैं अपने इस जंग में आपके साथ शामिल होता हूँ और शहीद हो जाता हूँ, तो क्या मेरी ये पैर जिसमें ख़राबी है, क्या वो जन्नत में सही व सालिम हो जाएगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, सही व सालिम हो जाएगा, ठीक है। तो इस मौके पे इन्होंने कहा, आमिर इब्न अलजमूह ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि मुझे वापस अपनी फैमिली में न पहुँचाए, है ना, मुझे वापस न लौटाए अपने अहल वयाल के दरमियान, बल्कि मुझे वहीं जो है वो शहादत का दर्जा जो है नसीब हो जाए। चुनांचे अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया और उनको शहादत हो गई। इससे एक मसला समझ में आता है कि अगर किसी को फिज़िकल डिफॉर्मिटी है जो फाइटिंग के राह में हैम्पर होती है, तो उसके ऊपर जो है वो जिहाद व क़िताल वाजिब नहीं होगा, है ना। और कोई बीमारी हो या कोई ऐसा मर्ज़ हो
जो उसकी राह में रुकावट बने तो उसके ऊपर जिहाद की वजूबियत साकित हो जाएगी। लेकिन इसके बावजूद अगर वो शामिल होना चाहता है और सही जज्बे के तहत शामिल होना चाहता है तो उसको शामिल होने दिया जाएगा, उसको शामिल होने से नहीं रोका जाएगा, अनलेस कि उसके शामिल होने से फिर मुसलमानों को उल्टा नुकसान हो जाए, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर उसके शामिल होने से कोई नुकसान नहीं हो रहा तो जो है उसको शामिल होने दिया जाएगा। चुनांचे एक दूसरी रवायत में जो मुझे ज़मनन याद आ गई, हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु जब 80+ के हो गए थे तो भी कुस्तुनतुनिया से जंग यानी जो रोमन से जंग के लिए हज़रत मुआविया के दौर में रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में जब यानी इमादतुल बिज़ंतिनिया बाइजेंटाइन एम्पायर से जंग होने वाली थी तो वो भी जंग में शामिल होना चाह रहे थे, तो लोगों ने कहा कि आप 80+ के बूढ़े हैं, आप सही से तलवार भी नहीं चला सकते, आप क्यों शामिल होना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं कम से कम मुसलमानों की गिनती तो बढ़ाऊंगा, यानी कम से कम गिनती तो ज़्यादा महसूस होगी, यानी इस नीयत से कि मैं शामिल हो रहा हूँ तो उससे मुसलमानों की गिनती बढ़ रही है, चाहे मैं जंग में जो है इस्लाम का कोई नफ़ा ना कर सकूँ तो कम से कम गिनती में इजाफा हो रहा है। तो बहुत सी मुख्तलिफ नीयतें होती हैं, बहुत सी मुख्तलिफ वजूहत होती हैं जिसकी वजह से एक माजूर शख्स भी जिसके ऊपर फ़र्ज़ नहीं है वो भी उसमें शामिल हो सकता है ना। तो उस तरीके से माजूर होने की वजह से उसको मना नहीं किया जाएगा कि नहीं बिल्कुल तुमको शामिल होने ही नहीं दिया जाएगा, ये नहीं कहा जाएगा, बल्कि उसको सजेस्ट किया जाएगा कि तुम पे वाजिब नहीं है, तुम चाहो तो छोड़ सकते हो। लेकिन फिर भी अगर वो अड़ा रहे और बहुत ज़्यादा जज्बा अपने अंदर रखता हो और अपने जज्बे में सच्चा हो तो फिर उसको मना नहीं किया जाएगा। ठीक है, ये मसाइल हैं। आखिरी वाक़ा जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो हज़रत अबू हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान, असल में एक मशहूर सहाबी हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान, मशहूर तो वो हैं, उनके वालिद का ये वाक़ा है तो इसीलिए कह रहे हैं अबू हुज़ैफ़ा, उनका उनकी कुनियत थी, वो अपने बेटे के नाम से ही मशहूर हैं, हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान रज़ी अल्लाह अन्हुमा, ये बहुत मशहूर सहाबी हैं, इनको राजदारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। और फितने के ताल्लुक से, क़ुरबे क़यामत के ताल्लुक से जितनी निशानियाँ और जितनी कसरत से रवायत इन जो हैं मौजूद, उनमें बहुत ज़्यादा रवायतों के रावी ये हैं, और बहुत सी हदीसें इन्होंने बयान नहीं भी की, लेकिन वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे मिसाल के तौर पर इनको मुनाफिकीन के नाम बता दिए थे, क़यामत की बहुत सारी निशानियाँ इनको बता दी थी, तो इस तरीके से इनको राजदार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। कुछ ख़ास वस्फ़ इनके अंदर ऐसा ज़रूर था कि इनको इस काम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और बाज़ ऐसे उलूम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुना जो बाकी दूसरे सहाबी को नहीं चुना। तो हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान ये बहुत मशहूर हैं और ही इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर, अगर आप तारीखी तौर पर सहाबा की तारीख वगैरह पढ़ेंगे तो काफ़ी सेंट्रलिटी है इनके रोल की। इवन इफ ही वॉज नॉट अ गवर्न लाइक ही वॉज नॉट अ पोलिटिकल पर्सन, ही वॉज नॉट ऑन एनी पोलिटिकल पोजिशन, बट स्टिल ही हैड अ वेरी क्रूशल रोल एंड ही इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग पर्सन इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। लेकिन उसके कतः नज़र बहुत मशहूर आदमी है, बस मैं ये बताना चाह रहा हूँ। और इनके वालिद का जिक्र हम अब करने जा रहे हैं, तो अबू हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान, और दूसरा जिनका नाम जिनका जिक्र आज हम करेंगे साबित बिन वक्श, साबित बिन वक्श रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। इनके वाक़े को कुछ यूँ, इनके वाक़े के पस मंज़र ये है कि जब उहद के लिए सहाबा की फ़ौजें और रसूलुल्लाह सल्लम के साथ निकल रही थी तो तरीका ये था कि औरतों और बूढ़ों और बच्चों को एक किले के अंदर भेज दिया जाता था ताकि वो किले के अंदर महफूज रहें और जंग के खबर वगैरह वहाँ से पता करते रहें, और उनको दुश्मनों से महफूज रहने के लिए भी किले में रहना ज़्यादा ज़रूरी है। तो कुछ किले होते थे जो यानी प्रॉपरली गेटेड होते थे और उनमें दाखिल होना इतना आसान नहीं होता था दुश्मनों का, तो उन किलों में बूढ़े बच्चों औरतों को रखा जाता था और कुछ जवान मर्द 4-6 कभी 2 इस तरीके से उसके ऊपर नियुक्त किए जाते थे ताकि वो उनके तहफ़ का और बुनियादी ज़रूरतों को फराहम करें। तो जब ये मामला हो रहा था उससे पहले तो यानी बच्चों को औरतों को और बूढ़ों को जब इस किले के अंदर दाखिल किया जा रहा था तो इन दो हजरात, ये दो बूढ़े जो थे, इनको बड़ी तकलीफ़ महसूस हुई कि हमें औरतों और बच्चों के साथ जो है रखा जा रहा है। और अक्सर होता है यानी जो शुजा तबीयत के लोग होते हैं उनको अगर यानी वो बूढ़े भी हो जाएँ कमज़ोर भी हो जाएँ तो उनको अगर बुजदली पे या कमज़ोरी की तरफ जो है दावत दी जाए तो वो उनकी तबीयतें उसको गवारा नहीं करती, यानी बुढ़ापे में भी कुछ तबीयतें ऐसी होती हैं, कुछ तबीयतें हमारे अजीम अक्सरियत की तबीयत ऐसी है कि जवानी में भी वो यानी कि बुढ़ापे वाली कमज़ोरी होती है, लेकिन कुछ यानी आपने अपने बड़ों में या बूढ़ों में कुछ लोगों को ऐसा देखा होगा कि वो अपने बुढ़ापे में भी जवानी वाली मजबूती और आज़म और हौसला रखते हैं। ठीक है, तो उस तरह के लोग होते हैं, पहले बहुत ज़्यादा पाए जाते थे, अब तो हम लोग चूँकि जिस किस्म के लाइफ स्टाइल के आदी हो गए हैं कि हम लोग जवानी में भी बूढ़े हैं तो यानी हमारे आज़म और हौसले जो हैं जवानों वाले नहीं हैं, वो बूढ़ों वाले हैं। तो बहरहाल तो अबू हुज़ैफ़ा इब्न अलयमान और साबित बिन वक्श को ये बात बहुत अच्छी नहीं लगी, तो इन्होंने आपस में कहा एक दूसरे से कि वैलुकुम, तुम्हारी बर्बादी है, वो वल्लाही तुम्हारी और मेरी ज़िंदगी में एक गधे के घोंट दो घोंट पानी पीने के बीच के वक्फे के बकदर भी ज़िंदगी अब हमारी नहीं बची है।
है ना, हम या तो आज मर जाएंगे, या कल मर जाएंगे, या परसों मर जाएंगे, या करीब के दिन में मर जाएंगे, है ना। यानी हमारी ज़िंदगी, हमारी जिस्मों से ज़िंदगी बिल्कुल निकल चुकी है, और किसी वक्त भी हमारी मौत आ सकती है। तो क्यों ना हम जंग में शामिल हों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। मुमकिन है कि हमें शहादत नसीब हो जाए, और मुमकिन है कि अल्लाह ताला जो है उससे हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारे दर्जात को बुलंद कर दे। यहाँ हम बैठे रहेंगे बूढ़े यानी औरतों और बच्चों के साथ, तो हमारी कोई अच्छी ज़िंदगी तो है नहीं, ना हमारी ज़िंदगी तवील बची हुई है कि बहुत हम जो है वो ज़िंदगी को बचा के बड़ा ऐशो इशरत और आराम की ज़िंदगी गुजार लेंगे। हमें आज न कल मर ही जाना है। तो बल्कि मुहावरतन उन्होंने ये बात कही कि जो दो गधा जो पानी पीता है, तो दो घोंटों के दरमियान जो वक्फ़ा लेता है, उसके बकदर पर ज़िंदगी बची है हमारी। तो ये दोनों जो हैं, इन्होंने इरादा किया कि नहीं, हम भी अब जंग में शामिल होंगे। चुनांचे ये दोनों जो हैं जंग में शामिल हो गए, और ये उस मौके पर पहुँचे जब मुशरिकीन का यलगार हो चुका था। तो जब पहुँचते हैं तो साबित बिन वक्श जो हैं वो इब्तदान में ही कत्ल हो जाते हैं। बूढ़े रहते हैं बेचारे, ये क्या ही बहुत ज़्यादा फ़ाइट तो नहीं कर सकते, इब्तदान ही कत्ल हो जाते हैं। अल्लाह ताला इनको शहादत अता कर देता है, और इनकी नेक नियति का इंशाल्लाह अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा अजर होगा। और दूसरा ये कि दूसरे जो शख्स थे अबू हुज़ैफ़ा इब्न यमान, ये इनके बेटे हुज़ैफ़ा इब्न यमान तो जंग में शामिल थे, है ना। अबू हुज़ैफ़ा के बारे में किसी को मालूम नहीं था कि ये भी जंग में शामिल हैं, लिहाजा इनको कोई पहचानता भी नहीं था। बहुत बूढ़े थे, इस तरह से मशहूर नहीं थे, इनके बेटे ज़्यादा मशहूर। तो जब ये जंग में, यानी चूंकि जब मुशरिकीन का यलगार हो रहा था उस मौके पे, तो जैसा मैंने इब्तदान बताया होगा आपको कि वैसे मौके पे कई मुसलमान मुसलमानों के यहाँ तो कत्ल हो गए, तो उनमें से एक शख्स जो थे ये थे अबू हुज़ैफ़ा। तो मुसलमानों ने, अनसार ने इनको पहचाना नहीं, तो इनके ऊपर वार कर दिया और कत्ल हो गए। लोगों ने समझा कि ये मुशरिकीन हैं, क्योंकि वो गडमड हो गया था ना, तमाम मुशरिकीन जो घुस आए थे मुसलमानों की सफ़ों में, बिल्कुल यानी हर तरफ से जो है वो फौजें जो टूट पड़ी थी, तो फ़र्क नहीं कर पा रहे थे मुसलमानों और मुशरिकीन के दरमियान। तो कई मुसलमान जो है मुसलमानों के हाथों तो कत्ल हो गए, ना पहचानने की वजह से और ऐसी फ़ौजी गडमड की वजह से। तो उनमें से एक शख्स जो कत्ल हुए, वो अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा हैं, तो वो कत्ल हो गए। तो बहरहाल जैसे ही कत्ल हो गए, तो इनको इनके ऊपर जब वार हुआ, तो पीछे से हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह उन्होंने चिल्लाया, आवाज़ दी कि ये तो मेरे वालिद हैं, लेकिन उससे पहले उनका काम तमाम हो चुका था। तो बहरहाल ज़ाहिर है कि इंतहाई शिद्दत और गम का मौका था हुज़ैफ़ा बिन यमान के लिए, और सहाबा जिन जिनके जहाँतों से उनका कत्ल हुआ, उन्होंने फ़ौरन माजरत की कि अल्लाह की कसम हम नहीं पहचानते थे कि आपके वालिद, हमने तो मुशरिक समझा। तो इस पे देखिए, हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु वैसी जज्बातियत की इंतहा की कैफियत में भी, और ख़ास तौर पर अरब के लिए अपने बाप की अज़मत और अपने बाप को लेके जो हमीयत और असबियत होती थी, उसका अंदाज़ा हम लोग अभी के ज़माने में नहीं कर सकते। हमारे अंदर तो थोड़ी बेगैरती आ गई है, लेकिन उनके यहाँ गैरत वगैरह का मामले में बहुत यानी अच्छा एटीट्यूड था, और बाप और यानी वालिद को लेके जो गैरत होती है वो बहुत ज़्यादा होती थी। तो उसके बावजूद जो है, उस मौके पे हुज़ैफ़ा बिन यमान ने कहा कि अल्लाह ताला तुम सबको माफ़ करे, अल्लाह मैं जानता हूँ कि तुम लोगों ने मेरे बाप को जानबूझ के कत्ल नहीं किया। हालांकि ये मौका था बहुत ज़्यादा गुस्सा जाने का, और बिल्कुल गुस्सा आते तो जायज़ होता। मैं ये नहीं कह रहा कि बाकी सहाबा की गलती होती, लेकिन इंसानी फितरत के तहत जो उस वक्त उनका गुस्से से भड़क जाना जायज़ था, क्योंकि जाहिर उनके निगाह के सामने उनके वालिद को कत्ल कर दिया गया, अगरचा गलती सही सही, लेकिन जज्बातियत के तहत मगलूब होकर अगर उस वक्त वो गुस्सा कर बैठते तो भी इंशाअल्लाह ताला कोई हर्ज की बात नहीं होती, क्योंकि बहुत शदीद गम का मौका था, है ना, बहुत शदीद तकलीफ़ का मौका था, ख़ास तौर पर मुसलमानों के यहाँ तो कत्ल हो जाना। लेकिन इस मौके पर फ़ौरन ही उन्होंने सबको माफ़ कर दिया और कहा कि अल्लाह ताला तुम सब पर रहम फरमाए, तुमने जानबूझ के नहीं कत्ल किया, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ़ करे। फ़ौरन उनके लिए, यानी जिन जिन लोगों ने के हाथों गलती से कत्ल हो गए इनके वालिद, उनके लिए भी इस्तग़फ़ार किया। अच्छा, इससे एक और चीज़ समझ में आती है कि इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दैत के तौर पे, यानी गलती से जो कत्ल कर दिया जाए किसी शख्स को, तो उसकी उसका जो दैत होती है, दैयत होती है, वो 100 ऊँट होते हैं, जिसमें से 40 हामला ऊँटनियाँ होती हैं। 100 ऊँट जो है वो दिया जाता है अगर गलती से किसी को कत्ल कर दिया, उसमें 40 जो है वो हामला ऊँटनियाँ होती हैं, क्योंकि दे आर मोर वैल्यूएबल, बिकॉज दे विल गिव बर्थ टू द चाइल्ड एंड दे विल अगेन बी ऊँट और ऊँटनी, सो इट विल बी अराउंड 140। तो ये कत्ल के सूरत में, गलती से हुए कत्ल की सूरत में जो कंपेंसेटरी मनी होती, कंपेंसेटरी ये होता है, ये होता है। तो जाहिर है कि जिन साहबा ने कत्ल किया उनके पास इतना कुछ नहीं था, तो ये फिर स्टेट की जिम्मेदारी होती है कि मकतूल के वरसा को वो दें। तो रसूलुल्लाह सम चूँकि कायद थे, तो उन्होंने कहा कि मैं अबू यानी हुज़ैफ़ा को अपनी तरफ से जो है 100 ऊँट दैत के तौर पर, कंपेंसेटरी मनी के तौर पर दूंगा। तो जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दिया, तो हुज़ैफ़ा बिन यमान ने उन तमाम ऊँटों को सदका कर दिया, और उन्हीं सहाबा और मदीने के सहाबा वगैरह पे सबको खर्च कर दिया, यानी एक भी ऊँट अपने पास नहीं रखा। तो इससे इनकी समाहत और फराख दिली, और इनके इनके अंदर जो एक सखावत का पहलू था, वो समझ में आता है। अबू हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, हुज़ैफ़ा बिन यमान की बात हम कर रहे थे, और अबू हुज़ैफ़ा की शहादत की बात कर रहे थे।
तो ये सारे मामलात थे, ये वाक़यात थे इन हज़रात की शहादत के। इंशाअल्लाह ताला यहीं पे मैं आज अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि जो भी आज हमने पढ़ा अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए, और उसमें जो ख़ता हो गई अल्लाह ताला उसको माफ़ कर दे, और ये हमारी बख्शिश का, हमारे गुनाहों की माफ़ी का, हमारे दर्जात की बुलंदी का इस तालीम व तअल्लुम को ज़रिया बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह मैं एक एक करके अब आप लोगों के सवाल वगैरह को ले लूँगा।